आज हमें कितना मज़ा आ रहा है। हम पूरी तरह से खुश हैं आज। ऐसे लग रहा है कि अभी हम आज़ाद हैं। हमें ऐसी ही खुशी चाहिए। हाँ, आप तो ठीक बोल रहे हैं। आज लग रहा है आपको कुछ अलग ही दिखाई दे रहा है, जिस कारणवश आप इतना खुशी हैं। हाँ, मैं आज बड़ी खुश हूँ। हमें ऐसा लग रहा है कि हमें सारा जिंदगी मिल गया, क्योंकि मेरा जो भी बच्चा था फंसा हुआ सांप के बिल में, सारा बच्चा बाहर निकल के आ गया। इसीलिए मैं आज पूरी तरह से खुश हूँ। हाँ, वो तो ठीक है, हमने देख लिया। बिल के पास जहाँ सांप था वहाँ पे तुम्हारा काफ़ी बच्चा पड़ा हुआ था, लेकिन सभी बच्चे सुरक्षित चले आए और सांप जो था कुछ नहीं कर पाए तुम्हारे बच्चे को। इसीलिए मैं खुश हूँ, क्योंकि हमें पूरा डर था कि जो भी मेरा बच्चा वहाँ पे है, कहीं अगर सर्प निकलता बिल से तो सबसे पहले हमारे बच्चे को ही डसता। लेकिन वैसा कुछ नहीं हुआ। मेरा बच्चा मेरे पास सलामत आया। इसीलिए मैं आज इतना खुश हूँ कि किसी को कुछ कह नहीं सकता। लेकिन एक बात है, अगर सांप ठीक से निकलता या फिर देख लेता गेट के बाहर में कुत्ता या डॉग जो भी बोलते हैं आप है, तो फिर वह डस लेता, क्योंकि वह देखने के बाद किसी को छोड़ता नहीं। शुक्र है कि वह आपके बच्चे को देखा नहीं, इसीलिए आपके बच्चे सलामत रह गए और आपके पास चले आए। अगर वह देख लेते तो शायद उसमें से एक भी बच्चा ना बच पाता हो। बिल्कुल, आप सही बोल रहे हैं। वैसा ही होता अगर देख लेता। संजोग बस वह नहीं देख पाया और मेरा बच्चा मेरे पास सही सलामत चल आया। और इससे बड़ा बात क्या हो सकता है। आगे से अपने बच्चे का ख्याल रखो डॉगी भाई, अन्यथा अगर ऐसा आगे हुआ तो आपको अपने बच्चे से हाथ धोना पड़ेगा, क्योंकि यह जंगल काफ़ी घना है और यहाँ रंग बिरंग के चिड़िया चुनमुन और अलग अलग प्रकार के जानवर रहते हैं, जो कि छोटे मोटे बच्चे को देख नहीं पाते हैं और देखने के बाद उन्हें तुरंत खा पी के बराबर कर देता है। बिल्कुल, आप ठीक बोले। अभी मैं इन सारे बच्चे को अपने घर ले जाऊंगा इस जंगल से, क्योंकि इस जंगल में छोटे मोटे जानवर और बड़े जानवर भी रहते हैं। वह कभी भी हमारे बच्चे को खा सकता है। वह खावे इससे पहले हम अपने बच्चे को सुरक्षित स्थान पर ले चलेंगे। तो मित्र, इस वीडियो में एक डॉगी भाई का टोटल बच्चा सुरक्षित रह गया सांप को देखने के बाद भी। तो इस वीडियो से अगर आपको कुछ सीख मिला है या फिर इस कहानी से कुछ सीख मिला है तो एक लाइक करिएगा, साथ ही साथ वीडियो को शेयर करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा।